जय माँ समलई, जय कौशल। हाय फ्रेंड्स, और कैसे हैं आप सब लोग? कमेंट में लिख के बताइएगा। और हम अच्छे हैं। मैं पूजा। ये तो आज एक मस्ट रिक्वेस्ट वीडियो आया है जो स्निचिंग चैलेंज करके, तो वो तो हम कभी नहीं किए हैं, आज फर्स्ट टाइम करेंगे। और वो संबलपुरी ब्लॉग में इसलिए हिंदी का वीडियो बना रहे हैं कि एक क्या बहुत सब्सक्राइबर ने हमको रिक्वेस्ट किए हैं स्निचिंग चैलेंज के लिए, तो आज हम वही करने वाले हैं। तो आप हमारे साथ जुड़ी रहिएगा और देखिएगा, कहीं गलत वलत होगा तो आप हमको बताइएगा। हमको तो कुछ समझ नहीं आ रहा है, फिर भी कर रहे हैं। तो हम दिखा रहे हैं किस में करेंगे। तो देखिए, आपको ये मिर्ची है, ये तो मेरा बटन आ गया, ऐसे मत करो, हो जाएगा। ये देखिए, एक तो ये धागा लिए हैं, इसमें भी करेंगे। और थोड़ा कटन लिए हैं, ये कटन है, बहुत सारा कटन यहीं पे रखे हैं। और कुछ मिर्ची रखे हैं, देखते हैं किसमें होता है। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। हम दोनों करने वाले हैं। तो ये देखिए, स्टिक लिए हैं, जो टूथपिक है, इसमें हम कटन को ऐसे करेंगे। कुछ भूल चूक हो गई हो तो माफ़ करना और बताना, हमको तो आता नहीं है ठीक से। फिर भी जो रिक्वेस्ट आया है बोल के बना रहे हैं, बाकी कैसे होगा क्या होगा नहीं पता, फर्स्ट टाइम बना रहे हैं। तो देखिएगा, मैं कटन में ऐसे कर रही हूँ, मतलब उसको पूरा गोल गोल घुमा रही हूँ। ये खुशबू के लिए पकड़ो। आप फर्स्ट से लास्ट तक वॉच कीजिएगा, तभी समझ आएगा। जो लोग ये वीडियो नहीं देखे हैं, मैं तो रिक्वेस्ट आया बोल के सर्च की, तो मोबाइल में देखी तो मेरे को पता चला। ये सब मेरे को पता ही नहीं था पहले से, बाकी कर रही हूँ आप लोग को प्यार की वजह से, आप लोग का रिक्वेस्ट की वजह से। देखते हैं क्या होता है, कितना कर पाते हैं। तो स्टार्ट। पहले तो चिकन नहीं आया, बस वो कैसे लग रहा है। मेरे को करने से पहले हंसी आ रही है। खुशबू आ रही है, खुशबू आ रही है, बाकी वो चली गई। आओ आओ, इधर आओ। तेरे को हो रही है, मेरे में नहीं हो रही है, खुशबू हो रही है। देखिए, मैं इसमें कर रही हूँ, मेरे को तो उसमें नहीं हो रहा है। इसको घुसाऊंगी तो जलेगा नहीं? चलेगा ना। उसमें भी कुछ नहीं हो रहा है। इसमें ट्राई करती हूँ। मेरे को तो खाली खांसी आ रही है, बट कुछ हो नहीं रहा है। फिर भी ट्राई करती हूँ, कुछ होगा तो देखती हूँ। ये बकवास कैसे कर लेते हैं मेरे को पता नहीं, बस चीखी तो नहीं आ रही है।
बस आँख में पानी आ गया है, देख सकते हैं आप लोग। भगवान, जान निकल जा रही है, फिर भी हो नहीं रहा है। देखते हैं कब तक होता है। ये तो गंदा हो गया है, इसको निकाल देती हूँ, अच्छा नहीं लगेगा। फिर दूसरा ले लेती हूँ। देखती हूँ कब तक हो रहा है। बाकी आप जुड़ी रहिएगा और मेरा स्टिचिंग चैलेंज देखिएगा, स्टिचिंग चैलेंज देखिएगा, आप जुड़ी रहिएगा। आने वाली थी आएगा आएगा, और ट्राई करती हूँ। बहुत ट्राई के बाद थोड़ी बहुत आ रही है, तो फिर करके देखती हूँ। फाइनली आ गया दोस्तों, बहुत ट्राई करने के बाद उतना भी नहीं पता कि इतना दिन से मीटिंग और आया, और भी आँख में पानी आ गया। ये बहुत डिफिकल्ट है, लेकिन होगा, आप देखिएगा। ये भगवान, और ट्राई करती हूँ। इसमें हो रहा है, मिर्ची में भी कुछ नहीं हुआ, ये धागा में भी कुछ नहीं होगा, कुछ नहीं हो रहा है मेरे से, बस इसमें हो रहा है जो ये स्टिक में। फिर करके देखती हूँ कितने स्पीड आ सकता है। फाइनली एक ही बार आ रहा है, ज़्यादा नहीं आ रहा है। ये भी गंदा हो गया, इसको भी निकाल देती हूँ। नाक में भी पानी आ गया है, देखिए।
और एक बार करती हूँ, उसके बाद रखती हूँ। हे भगवान, तो देखिए मेरा स्निचिंग चैनल कैसे लगा आपको। मैं बहुत कष्ट के साथ मैं ये रिक्वेस्ट मैं फाइनली चैलेंज कर चुकी हूँ। तो आप देखिएगा कैसे लगा और बताइएगा मेरे को कमेंट में। और अच्छा लगे तो आप प्लीज़ मेरे चैनल को जो नए हैं सब्सक्राइब कर दीजिएगा, और जो पास में होता है बेल आइकन उसी को प्रेस कर दीजिएगा, जिसमें मैं जो नए नए वीडियो अपलोड करूँगी आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा और आपको देखने में भी मिल जाएगा। तो फिर इस वीडियो को यहीं एंड करती हूँ। तो बाय बाय, फिर मिलेंगे नेक्स्ट कुछ अलग से वीडियो में।